बहनों, मैं चलती हूँ, लगता है ट्रेन में पटरी आ गई। अबे सुन, चोरी में बहुत ट्रेन होता है, बैग को मोबाइल में रखना। और मेरा भी सुन, झगड़ा में किसी से ट्रेन मत करना और ट्रेन बंद करके मुंह में बैठना। और मेरा भी सुन, खाने में रास्ता भी खा लेना, उल्टी में ट्रेन कम होता है। ए बस करो, ज्ञान भी के दारू मत दो।